अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जब भी हम अपनी वीडियो शूट करने लगते हैं या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करने लगते हैं तो बैकग्राउंड में नॉइज़ आ रहा होता है। पंखा चल रहा है तो उसकी आवाज़ आ रही होती है, बाहर से ट्रैफिक की आवाज़ आ रही होती है या फिर हमसायों के घर कोई काम हो रहा हो तो उसका नॉइज़ भी हमारी ऑडियो में रिकॉर्ड हो जाता है, जिससे हमारी ऑडियो क्वालिटी ख़राब हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप बैकग्राउंड में से नॉइज़ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। जी तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो चेक करा देता हूँ जिसके बैकग्राउंड में नॉइज़ है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वीडियो वायरल करने के लिए दो चीज़ें मैटर करती हैं। नंबर एक, आपकी वीडियो क्वालिटी। नंबर दो, आपकी ऑडियो क्वालिटी। देख रहे हैं, इसके बैकग्राउंड में नॉइज़ है, परिंदों की आवाज़ें हैं। तो इस बैकग्राउंड में से नॉइज़ को कैसे रिमूव करेंगे? बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव करने के लिए पहले तो हमें इस वीडियो से ऑडियो को अलग करना पड़ेगा। उसके लिए आपने प्ले स्टोर से वीडियो टू ऑडियो कन्वर्टर इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इंस्टॉल कर लिया है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। वीडियो टू ऑडियो, इस पर क्लिक करना है। वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद आपने फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपने MP3 इस पर क्लिक करना है और कन्वर्ट यहाँ पर क्लिक करना है। ये कुछ ही सेकंडों में कन्वर्ट कर देगा। मैं इसका नेम चेंज कर देता हूँ। अब इसके बाद हम बैकग्राउंड में से नॉइज़ को ख़त्म करेंगे। उसके लिए आपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। गूगल पर आपने सर्च करना है एडोब पॉडकास्ट, सर्च कर लेना है और ये पहली वेबसाइट है, इस पर क्लिक करना है। ये वेबसाइट आपकी ऑडियो में से जो बैकग्राउंड नॉइज़ होगा वो ख़त्म कर देगा। आपने स्क्रॉल डाउन करना है, गो टू इनहैंस स्पीच, इस पर क्लिक करना है। चूज़ फाइल, इस पर क्लिक करना है। अब आपने वो ऑडियो सेलेक्ट करनी है जिसके बैकग्राउंड में से हमने नॉइज़ रिमूव करना है। ऑडियो पर क्लिक करना है, रिमूव नॉइज़, इस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। ये वेबसाइट कुछ ही सेकंडों में आपकी ऑडियो में से जो भी नॉइज़ होगा वो रिमूव कर देगी। इस वेबसाइट ने ऑडियो को इन्हेंस कर लिया है। अब आपने इस ऑडियो को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स, ऑडियो डाउनलोड हो गई है। अब मैं ऑडियो को प्ले करता हूँ। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वीडियो वायरल करने के लिए दो चीज़ें मैटर करती हैं। नंबर एक, ये देखें, ऑडियो में से जो नॉइज़ था, बैकग्राउंड में परिंदों की आवाज़ें थीं, वो बिल्कुल रिमूव हो गई। है ना ये कमाल की वेबसाइट। मैं इस वेबसाइट को पिछले 1 साल से यूज़ कर रहा हूँ। बेहतरीन क्वालिटी देती है, ऑडियो में से बैकग्राउंड नॉइज़ को बिल्कुल ख़त्म कर देती है। तो आप भी इस वेबसाइट का विज़िट करें और इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।